लास्ट। हेलो एवरीवन, दिस इज सलमान फिरोज़। आई एम एन एक्सरसाइज फिजियोलॉजिस्ट एंड कायरोप्रैक्टर। आज की इस वीडियो में मैं आपको एडजस्टमेंट दिखाने वाला हूँ एक रेसलर की। इनका नाम है मोहसिन पहलवान। ये जी पाकिस्तान के एक इंटरनेशनल एथलीट हैं। पाकिस्तान को कई दफ़ा इंटरनेशनल रिप्रेजेंट कर चुके हैं। उसके बाद इनके पास इंटर यूनिट के, वापडा के, असल में वापडा को रिप्रेजेंट करते हैं। इंटर यूनिट, नेशनल के मल्टीपल इनके पास मेडल्स हैं। अक्सर हमारे पास एडजस्टमेंट के सेशन के लिए आते हैं। आज ही हमारे पास ज़रा काफ़ी दिनों के बाद हैं। ज़रा इनके लाइन